156 installation and maintenance of mechanical ventilator. मैकेनिकल वेंटिलेटर मीन्स ऑक्सिलरी फैन एंड बूस्टर फैन का इंस्टॉलेशन और मेंटेनेंस का के लिए क्या प्रोविजंस है। तो इसमें आप देखिएगा इंस्टॉलेशन का एक पॉइंट रहेगा और मेंटेनेंस के 5 पॉइंट है, और इसी में एयर मेजरमेंट हम कितने दिन में लेंगे। जैसे कि आपका डिग्री 2, डिग्री 3 या फायर सिम है तो उसमें 14 दिन में एक बार एयर मेजरमेंट लेना है, कहाँ लेना बताएंगे, इसी में है एक पॉइंट वो भी, ठीक है। और डिग्री 1 गैसीमाइन है तो वहां पर 30 दिन में एक बार एयर मेजरमेंट लेना हुआ, इसी का लास्ट वाला पॉइंट हम देखेंगे, ठीक है। इसके पहले ये सब कुछ बताने के पहले यहाँ पे थोड़ा नजर मारिए, थोड़ा यहाँ नजर मारिए, यहाँ पे ये क्या लिखा है, CIPOM, सिपोम। हम इसलिए बोल रहे हैं आपको एग्जाम में ये वर्ड नहीं लिखना, आपको लिखना पूरा होगा। हम आपको याद रखने के लिए बार बार आप नोट्स बनाइएगा तो कितना लिखेगा, बहुत लंबा, उसको शॉर्ट में सिपोम याद रखिएगा। ये C फॉर कंस्ट्रक्टेड, I फॉर इंस्टॉल्ड, P फॉर प्रोटेक्टेड, O फॉर ऑपरेटेड, M फॉर मेंटेन। मतलब कंस्ट्रक्टेड, इंस्टॉल्ड, प्रोटेक्टेड, ऑपरेटेड एंड मेंटेन, इसका सिपोम शॉर्ट में। तो सबसे पहले कि इंस्टॉलेशन का हम देखते हैं, ठीक है। कहां पर इनको बूस्टर फैन, ऑक्सिलरी फैन को, मैकेनिकल वेंटिलेटर है नहीं, इसको हम कहां इंस्टॉल करेंगे। 2 शर्त है, समझने वाली बात है। कई बार रेगुलेशन को समझता नहीं आदमी, उल्टा लिख देता है। पहली बात तो बोलता है कि ऑक्सिलरी फैन एंड बूस्टर फैन शैल नॉट बी प्लेस्ड इन अ रिटर्न एयरवे। पहला सीधा सा बात है, ऑक्सिलरी फैन और बूस्टर फैन को रिटर्न एयरवे में नहीं बैठाना है। लेकिन हम आपको और आगे बता रहे हैं, ये तो हो गया इतना क्लियर। आप बैठा सकते हैं रिटर्न में भी, कब बैठा सकते हैं उसके लिए शर्त दिया है। देखिए शर्त क्या लिखा है, अनलेस मोटर ऑफ ऑक्सिलरी फैन एंड बूस्टर फैन shall be so सिपोम as to prevent the risk of open sparking। इसका हम हिंदी में बोल के बता दे रहे हैं, इसका क्या मतलब है। सीधी इस बात की आपको रिटर्न एयरवे में ऑक्सिलरी फैन, बूस्टर फैन नहीं बैठा, आप बैठा सकते हैं यदि वो जो उसका ड्राइव मोटर है, पंखा का ही चलेगा, मोटर से नहीं चलेगा। तो मोटर को इस टाइप से कंस्ट्रक्ट किया, इंस्टॉल किया, प्रोटेक्ट किया, ऑपरेट किया और मेंटेन किया गया है कि उससे ओपन स्पार्किंग का रिस्क नहीं है। तब कहने का ये मतलब है कि आप रिटर्न में भी बैठा सकते हैं। और दूसरी चीज, हम इसमें एक चीज आपको बता दे रहे हैं, वो यहाँ का नहीं है। आपका जो बूस्टर फैन बैठता है, जिस डिस्ट्रिक्ट के लिए बैठाते हैं उसके रिटर्न में ही बूस्टर फैन बैठता है, ठीक है। तो इसका कहने का मतलब तो हमको तो बैठाना वहीं पे है, लेकिन यदि बैठाना है रिटर्न में तो आपको उस फैन का मोटर को इस प्रकार से कंस्ट्रक्ट, इंस्टॉल, प्रोटेक्ट, ऑपरेट और मेंटेन करना होगा कि उसे ओपन स्पार्किंग का खतरा ना रहे। देखिए यही ना चीज लिखे हैं, थोड़ा यहाँ पे फोकस कीजिए। देखिए ऐसे लिखा, हम जो बोल रहे थे वही लिखा, बूस्टर फैन और ऑक्सिलरी फैन shall not be placed in a return airway unless motor of booster fan or auxiliary fan shall be so सिपोम as to prevent the risk of open sparking। तो ये इंस्टॉलेशन का एक बात खत्म हुआ। मेंटेनेंस में 5 गो बात है। मेंटेनेंस में हम क्या करते हैं, कहीं पर भी मेंटेनेंस के लिए हम क्या करते हैं, एक कोई पर्सन को उस काम के लिए ऑथराइज कर देते हैं, उसका इंस्टॉलेशन, मेंटेनेंस को सुपरविजन करेगा। कितने दिन में करना है, मान लो मेंटेनेंस क्या करना है, उसका सुपरविजन कितने दिन में करना है, एग्जामिनेशन कितने दिन में करना है, वो लिखा रहेगा, ठीक है। कोई भी आदमी क्या आपका ऑक्सिलरी फैन, बूस्टर फैन को चला देगा, बंद कर देगा, हटा देगा, अल्टर कर देगा, इंटरफेयर कर देगा, नहीं, वही करेगा जो मैनेजर के द्वारा ऑथराइज्ड होगा, ठीक है। साथ ही साथ यदि पंखा बंद हो गया आपका ऑक्सिलरी फैन या बूस्टर फैन, तो इस बात का हम रिकॉर्ड करेंगे बोन पेज बुक में, मैनेजर को इंफॉर्मेशन देंगे, ठीक है। इसके अलावा यदि फैन स्टॉपेज हुआ है तो हम क्या करेंगे, सीक्वेंस कंट्रोल में पावर को डिसकंटिन्यू कर देंगे, डिस्कनेक्ट कर देंगे। देखिए यही चीज यहाँ 5 बात में लिखा है, यही जो हम अभी तक बोले वही 5 बात में, और छोटा छोटा कर दिए हम, देखिएगा रेगुलेशन के लैंग्वेज में नहीं, बहुत छोटा सा, आप जिस भाषा में समझेंगे उसमें क्या लिखा है, इंस्टॉलेशन एंड मेंटेनेंस ऑफ बूस्टर फैन एंड ऑक्सिलरी फैन
shall be supervised by a competent person, CP for competent person, appointed for the purpose, और थोड़ा पास लिखिए। नंबर 2, examination shall be done at interval of 7 days by a competent person appointed as above। यहाँ पे जो अपॉइंट किया हुआ आदमी है वो हर 7 दिन में ऑक्सिलरी पेन और बूस्टर पेन का एग्जामिनेशन करेगा। नो पर्सन शैल स्टार्ट, स्टॉप, रिमूव और अल्टर और इंटरफियर विद ऑक्सिलरी पेन एंड बूस्टर पेन एक्सेप्ट दोज पर्सन हु इज ऑथराइज्ड बाय द मैनेजर। सिर्फ मैनेजर के द्वारा जिस आदमी को चालू करने का, बंद करने का, हटाने का, उसमें कुछ अल्टरेशन करने का या उसका छेड़छाड़ का करने का जो ऑथराइजेशन है उसको छोड़ के कोई भी आदमी ये सब काम नहीं करेगा, और नहीं तो फिर तो गड़बड़ा जाएगा। यदि स्टॉपेज हुआ ऑक्सिलरी पेन बूस्टर पेन का तो उसको बाउंड पैच बुक, बीपीबी लिखा बाउंड पैच बुक में उसका रिकॉर्ड रखा जाएगा, इंफॉर्मेशन मैनेजर साहब को दिया जाएगा। और यदि पेन बंद होता है तो सप्लाई को काट देंगे, सीक्वेंस कंट्रोल में काटेंगे, ठीक है। और हम बताए थे 3 चीजें, तो इंस्टॉलेशन का था, मेंटेनेंस का था, और एक एयर मेजरमेंट हम कितने कितने इंटरवल में करते हैं वो है। तो हम अब क्या देखेंगे, एयर मेजरमेंट देखेंगे इसी में। इंस्टॉलेशन एंड मेंटेनेंस ऑफ मैकेनिकल वेंटिलेटर में 3 बात पे आपको ध्यान रखना है। एक तो इंस्टॉलेशन का, कहाँ इंस्टॉल करना है, रिटर्न में इंस्टॉल नहीं करना है। करना है रिटर्न में तो आपका मोटर जो है वो इस टाइप से होना चाहिए कि उससे ओपन स्पार्किंग ना हो। ये नहीं बताया, सिपोम बोला था। उसका मेंटेनेंस के 5 पॉइंट बताए थे। उसके बाद इसी रेगुलेशन में एयर मेजरमेंट का भी दिया हुआ है। मतलब 3 बात पे आपको याद रखना। एयर मेजरमेंट स्टार्टिंग में बोल दिए थे कि डिग्री 1 यदि गैसीमाइन है या नॉन पायरिसिम है तो उसमें एयर मेजरमेंट कितने दिन में करेंगे, 30 डेज में। और इसके अलावा कहने का मतलब क्या हुआ, पायरिसिम है, डिग्री 2 है, डिग्री 3 है, उसमें एयर मेजरमेंट कितने दिन में करेंगे, 14 दिन में करेंगे। किन जगहों पे करेंगे वो यहाँ दिया आपको। प्रत्येक मेन इंटेक में और रिटर्न एयरवेज में आपको करना है एयर मेजरमेंट। जहां से हवा को स्प्लिट किया जाता है, बांटा जाता है ऐसे शाखाओं में, वहां पे करना है, उस पॉइंट पे करना है। और हर वेंटिलेटिंग डिस्ट्रिक्ट में आपको एयर मेजरमेंट करना है। इतना ही ना लिखना, बहुत सिंपल सा भाषा में लिखा हुआ है। ये तो हम स्टार्टिंग में बोल दिए। तो 3 बात है, तीनों बात को ध्यान पूर्वक समझिएगा, ठीक है। तो ये हम वेंटिलेशन के बहुत सारे रेगुलेशन भेजते चले जा रहे हैं और अभी लगातार भेजेंगे। बीच बीच में और इधर उधर की भी चीज भेज रहे हैं, देखते रहिएगा। सेकंड क्लास, फर्स्ट क्लास, रेगुलर स्टूडेंट जो डिग्री डिप्लोमा में उनके लिए, नौकरी के लिए बैठे उनको सबको काम आएगा। और एक बार आपको याद हो जाएगा तो फिर बाद में दिक्कत नहीं होगा। 2-4 बार सुनिएगा ना, ठीक। थैंक यू।